सो आज हमारे पास है HP 15Q। आज इसको डिसअसेंबल करेंगे और इसमें हमें 8 GB का रैम इंस्टॉल करना है। तो आज की वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा इसको कैसे खोलते हैं, रैम इसमें असेंबल करते हैं। तो चलो लेट्स डू इट। पुराने लैपटॉप्स में पहले खाली एक छोटा सा यहाँ पे अलग से कैबिनेट होता था रैम चेंज करने के लिए, पर इसमें इन्होंने फुल ये बैग खोलना पड़ेगा हमें रैम चेंज करने के लिए। तो इसमें अभी 1 2 3 4 स्क्रूज है। 4 स्क्रूज खोलने के बाद में ये बैग पूरा बाहर निकलेगा, पर थोड़ा ट्रिकी है। तो वही मैं आपको दिखाऊँ कैसे करना है। आराम से करना, समझ के करना, बिल्कुल जल्दी मत करना। जल्दी करने में कुछ डैमेज आप कर सकते हो। बराबर से ध्यान से देख लो। चलो इसको खोलते हैं फटाफट। यहाँ पे 1 स्क्रू, 2 स्क्रू, 3 स्क्रू और यहाँ पे 4 स्क्रू। ये 4 स्क्रू खोलते हैं, फिर उसके बाद देखते हैं और क्या कर सकते हैं। तो स्क्रू को खोलने से पहले ये क्लॉथ लेके फिर स्क्रू ड्राइवर से खोलेंगे ताकि स्क्रू पे स्क्रैचेस ना लगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वन टू थ्री फोर। अब हो सकता है कि ये पट्टी के नीचे भी स्क्रूज हो, बट पहले वो खोलने से पहला हम देखते हैं, पहले ट्राई करते हैं। ओके, तो ये पूरा जो है विल कम आउट लाइक दिस। आई थिंक इसके नीचे भी स्क्रूज है, तो इसको इसके नीचे भी स्क्रूज है। 1 2 को यहीं लगा देंगे। कॉम्प्लिकेटेड डिज़ाइन है। पहले के लैपटॉप्स में इतना इजी होता था ना, सेपरेट कैबिनेट ही होता था, सिर्फ एक ढक्कन खोलो और तो उसे और रैम चेंज कर लो। नाउ यू हैव टू ओपन द होल डैम थिंग। थोड़ा हल्का हीट करो, हेड ड्रायर से थोड़ा हल्का हीट करो और आराम से इसको पुल कर दो इजीली। ओके, दिखता तो है सारे स्क्रूज खुल गए हैं। अब ट्राई करते हैं। राइट, यहाँ से निकल गया, अभी थोड़ा सा यहाँ बचा है। ओके, ये पूरा बैक सब बाजू से क्लिक बैठता है। नाउ फॉर द मेन थिंग, ये है रैम और ये अपना सेकंड स्लॉट। अब हम इसको खोलेंगे। दिस इज़ द हार्ड ड्राइव, ये इसका बैटरी है, इनबिल्ट फिक्स बैटरी है। दिस इज़ द 4 GB रैम एंड ये है 8 GB रैम जो भी हम इसमें बिठाने वाले हैं, प्रोसेसर है। सो अभी करते हैं, इसको बिठाते हैं फटाफट। इसमें बहुत ही सिंपल है, सिर्फ ये स्लॉट, ये रहा स्लॉट में से डालना है। मेक श्योर कि बराबर से अंदर गया है, लाइक दिस, एंड जस्ट प्रेस इट, दैट्स इट, हो गया। अब एक ट्रायल रन देते हैं इसको ऐसा पेन करते हैं। स्क्रूज नहीं लगाएंगे, सिर्फ ऐसे ही कवर करेंगे एंड लेट्स होप फॉर द बेस्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ओके, तो अभी अपने पास है 12 GB रैम
विथ 11.5 GB यूजेबल। अच्छा, मैं आईडी छुपा रहा हूँ कि अगर मैं ये दिखा दूँगा तो मे भी मेरे को वारंटी में इशू आ सकता है, इसके लिए मैं शो नहीं करूँगा। ठीक है, तो अभी हम इसको बैक पेज करते हैं, क्लोज। ओके गाइस, अपना ऑपरेशन सक्सेसफुल रहा। अगर वीडियो का अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करके जाना, सब्सक्राइब कर दो प्लीज़, न्यू चैनल है, सपोर्ट कर दो और बेल आइकन पे। तो मिलता हूँ फिर आपसे अगले वीडियो में। बाय बाय।